आज हम बनाएंगे नीम की खली घर पर बिना किसी केमिकल के। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए सूखे नीम के पत्ते। ये पत्ते आप आसानी से नीम के पेड़ से ले सकते हो। अगर इनमें मॉइस्चर हो तो 1-2 दिन धूप में और सुखा दीजिए। बिल्कुल क्रिस्प होने चाहिए। इस सूखे पत्तों को मिक्सी में डालकर पाउडर बना लीजिए। इस नीम पाउडर को आप पॉटिंग सॉइल में मिला सकते हो। हर पॉट में 1-2 चम्मच काफ़ी है, या डायरेक्ट प्लांट के आसपास छिड़क के हल्का सा पानी दे सकते हैं। यह नीम पाउडर कीड़े भगाती है, फंगस रोकती है और प्लांट्स को नेचुरल प्रोटेक्शन देती है। अगर आपको यह आइडिया पसंद आया हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना